एक छोटे से गांव में एक भाई बहन रहते थे। दोनों ही एक दूसरे का सहारा थे। बड़ी बहन अपने छोटे भाई का बहुत ध्यान रखती थी। छोटा भाई भी अपनी बहन से बहुत प्यार करता था। एक दिन दोनों जंगल में लकड़ी बटोरने गए। चलते चलते वे एक पहाड़ी के ऊपर पहुंचे, जहां एक बड़ा सा जामुन का पेड़ था। पेड़ पर गहरे बैंगनी मीठे रसीले जामुन लगे हुए थे। भाई बहन दोनों ने मिलकर खूब जामुन खाए। पेट भरने के बाद छोटे भाई को बहुत तेज प्यास लगी। उसने अपनी बहन से कहा। दीदी, मुझे बहुत प्यास लगी है। बड़ी बहन बोली। तू यहीं रुक, मैं पास के झरने से पानी भरकर लाती हूँ। बहन एक घड़ा लेकर पानी लाने चली गई। जैसे ही वह वहां से गई, कुछ ही देर में वहां बंदरों की एक टोली आ पहुंची। छोटे भाई को अकेला देखकर वे उस पर टूट पड़े। बंदरों ने उसे मार डाला और उसे खा भी गए। थोड़ी देर बाद बहन पानी लेकर वापस लौटी, लेकिन वहां उसका भाई नहीं था। उसे जमीन पर अपने भाई के कपड़े और कुछ हड्डियां मिलीं। यह देखकर वह जोर जोर से रोने लगी और घड़े का सारा पानी उन हड्डियों पर डाल दिया। एक छोटे से गांव में एक भाई बहन रहते थे। दोनों ही एक दूसरे का सहारा थे। बड़ी बहन अपने छोटे भाई का बहुत ध्यान रखती थी। छोटा भाई भी अपनी बहन से बहुत प्यार करता था। एक दिन दोनों जंगल में लकड़ी बटोरने गए। चलते चलते वे एक पहाड़ी के ऊपर पहुंचे, जहां एक बड़ा सा जामुन का पेड़ था। पेड़ पर गहरे बैंगनी मीठे रसीले जामुन लगे हुए थे। भाई बहन दोनों ने मिलकर खूब जामुन खाए। पेट भरने के बाद छोटे भाई को बहुत तेज प्यास लगी। उसने अपनी बहन से कहा। दीदी, मुझे बहुत प्यास लगी है। बड़ी बहन बोली। तू यहीं रुक, मैं पास के झरने से पानी भरकर लाती हूँ। बहन एक घड़ा लेकर पानी लाने चली गई। जैसे ही वह वहां से गई, कुछ ही देर में वहां बंदरों की एक टोली आ पहुंची। छोटे भाई को अकेला देखकर वे उस पर टूट पड़े। बंदरों ने उसे मार डाला और उसे खा भी गए। थोड़ी देर बाद बहन पानी लेकर वापस लौटी, लेकिन वहां उसका भाई नहीं था। उसे जमीन पर अपने भाई के कपड़े और कुछ हड्डियां मिलीं। यह देखकर वह जोर जोर से रोने लगी और घड़े का सारा पानी उन हड्डियों पर डाल दिया।